अस्सलाम वालेकुम जी मोशी कोयल भाइयों की हाल है ठीक हो उम्मीद करना तुम ठीक ठाक हो तुम वेख रहे हो मेरा रांझा डेयरी फार्म यूट्यूब फेसबुक ते टिकटॉक चैनल मैं तुहाडा अपना वीर फैसल रांझा 15 महीने ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਚੋਲਿਸਤਾਨੀ ਵਲੈਤਨ ਵੇੜੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਲਾਣ ਲੱਗੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਭਰਾ ਮੇਰੇ ਵੈੜੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਕਾਲ ਕਰਦੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਸਾਲਮ ਇੰਟਰਚੇਂਜ ਤੋਂ ਕੁਠਿਆਲਾ ਸ਼ੇਖਾ ਤੋਂ ਮੀਆਂਵਾਲ ਲੱਸੀ ਮੋੜ ਤੋਂ ਖਾਈ ਰੋਡ ਤੇ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ साहब चाचा गुलाम कादर दा बल्लड़ मोबाइल नंबर 0346 45 46 21 097। माशाअल्लाह जानवर दी आप तसल्ली कर लो चंगी सिमन लग गया मूँह चो खीरी है 14 माह दी है ते सिमन लग गया माशाअल्लाह जानवर खूबसूरत और रखने वाला कद काठ वाला जानवर है क्वालिटी आप चेक कर लो ते गर्मी सर्दी बर्दाश्त करने वाला है। डिमांड भाई की है डिमांड 2.25 लाख रुपया इंशाअल्लाह लैन वाले भरावान पसंद उसी दी ये गोश्त का रेट है माशाअल्लाह बड़ा खूबसूरत और प्यारा जानवर है। तो मेरे चैनल ते जिन्ने भरा होंगे काइंडली कमेंट सैक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर किया करो और मैंने सपोर्ट किया करो। अल्लाह हाफिज़।